और बिल्मन बसमीम गोसअप इंटरटेनमेंट चैनल की जानब से पीर साजिद हुसैन शाह की जानब से आप सबको वालेकुम मेरे भाइयों आज का जो वजीफ़ा है वो आपने मेरे टाइटल और थाबनर से अंदाज़ा लगा लिया होगा कि सच्चा वाक़ रात को सुरे को कोशर यूँ पढ़ कर सो जाएँ कि सुबह परिंदे भी दौलत लेकर आपके घर आ जाएंगे इन बाकी मैं आपको अभी वजीफ़ा स्टार्ट करता हूँ और वजीफ़ा शुरू करने से पहले तफसी बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें कमेंट्स दें लाइक करें और दूसरों तक शेयर करें क्योंकि शेयर भी दूसरों के लिए इकसद के जारी का, का काम करेगा और अल्लाह पाक हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे कमेंट्स ज़रूर दिखिएगा ताकि मेरे उससे हौसला भी बढ़ते और जो भी अगर कोई आपकी परेशानी है तो मुझे आप पर्सनल पर भी कर सकते हैं नंबर मेरा स्क्रीन पर भी शो हो रहा है डिस्क्रिप्शन में भी है तो आप मुझसे रबता कर सकते हैं इन के मोहम्मद महमद मोहम्मद अल्लाह तबारक वाता हम सब पर आसानियाँ करेगा रहमतें करेगा और मैं हर वक्त आप सब के लिए हाज़िर हूँ कोई भी मुश्किल हो अल्लाह पाक सब के ऊपर रहम करे तो स्टार्ट करता हूँ मैं वजीफ़ा बसम्लर अल्हदल रबालमीन वसलासमशरफ तैयबीन वर मुसली तयबीन ताहरीन वलानतानतानतम तोमैन मिनलआना अला क्याम्दीन बिसम यह वजीफा बहुत ही शानु वाला है क्योंकि ये अल्लाह के कलाम में शुर कोसर का वजीफ़ा है सब जानते हैं कि यह कलाम अल्लाह का है और अल्लाह का यह जो कलाम है वह एक बादशाह का कलाम है और अल्लाह जो बादशाहों का भी बादशाह है बड़ों की जो बात होती है उसकी ताकत और उसका वज़न और उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा हुआ करती है सुबह आप भी ये कहते हैं कि ये गवर्नर की तरफ से ये आर्डर है ये फला एम पी ए का आर्डर है ये फला एम एन ए का आर्डर है ये सैनिटर और सदर ममलिकत का हुक्म है तो इस बात की ताकत होती है जो बात अल्लाह इज़्ज़त की हो तो उसकी कितनी ताकत और कितनी आजमत होगी बादशाह का कलाम जो कलामों का भी बादशाह हुआ करता है अल्लाह की बात और अल्लाह का हुक्म कोई मामूली चीज़ नहीं है कुरान करीम के अंदर हर एक आयत के अंदर अल्लाह ने कोई ना कोई एकमत कोई कोई कोईमत ताकत कोई अजीम किस्म का फ़ायदा रखा हुआ है कुरान करीम के अंदर अल्लाह का हुक्म कोई मामूली चीज़ नहीं है अल्लाह पाक ने कुरान के अंदर हर एक आयत के अंदर अल्लाह ने कोई हिकमत, कोई ताकत कोई अजीम किस्म का फ़ायदा रखा हुआ है सुरह कौसर के हज़ारों वज़ाइफ हैं और हर एक वजीफ़े एक दूसरे से बढ़ कर है ये जो वजीफ़ा आपको बताया बताने जा रहा हूँ आपका बड़े से बड़ा काम अगर कोई रुका हुआ है किसी सख्त तकलीफ़ में है किसी सख्त परेशानी में है इन श्ला इन श आपके रज के, के मामले में हो कारोबार के मामले में हो जॉब के मुतल हो ओलाद के मतलक़ हो यानी किसी भी किस्म का मुश्किल से मुश्किल मरल हो आप ये वजीफ़ा बताई गई तरतीब के मुताबिक कीजिए बहुत ही आसान वजीफा है शर्त यह है के मुकम्मल यकीन व अतमाद के साथ और अल्लाह की रहमत से मायूस ना होना इस शर्त के साथ कि अल्लाह से मांगना है और ये वजीफ़ा करना है कि अल्लाह अब अल्लाह की रहमत से मायूस ना हो और उसके साथ ये वजीफ़ा भी करें इन शह हम सब को आपको अपनी ज़ात के अलावा किसी का मोहताज नहीं करेगा बस और हमारी नीयत के ऊपर है कि हमने नीयत क्या रखी है अल्लाह अभी ये एक ऐसा वजीफा है कि आपका वजीफा खत्म भी नहीं होने पाएगा तो इनशाला कामयाबी के आसार आपको नजर आना शुरू हो जाएंगे और वजीफा मुकम्मल होने के बाद जैसे ही अल्लाह की बारगाह में हाथ उठा कर दुआ मांगेंगे आपका दिल गवाही देगा दिल इस बात की शहादत देगा कि मेरा कनेक्शन अब अल्लाह के साथ मिल चुका है मेरा जो रहा है वो अल्लाह के साथ हो चुका है और मैं अल्लाह से हम कलाम हो रहा हूँ और अल्लाह रबोजत आपके इस मामले को हार फरमा देंगे अल्लाह वो मामला वो मामला किसी भी किस्म का हो सकता है आपने ये वजीफा 24 घंटों में जिस वक्त करना चाहे कर लेना है लेकिन अगर आप रात को नमाज इशा के बाद करें तो सुबह होने तक आपकी जितनी भी मुश्किल हैं अल्लाह तबारकवाद शरीक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्ल वसलम ख़ातमनबी रामतमीन के जरिए आप सब की सारी मुश्किल को हल फरमा देंगे सुबह अल्लाह अगर आप सुबह के वक्त काल जैसे सुबह आप उठते हैं सुबह के वक्त आपने काल लिया तो रात तक इनशा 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 आपकी जितनी भी मुश्किल है अल्लाह तबारकवाद शरीक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्हल् खातमनबीन के तो फैल आपके लिए आसानियां पैदा फरमा देंगे सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह आपने करना क्या है सुबह के वक्त हो अगर आप करना चाहें या रात के वक्त करना चाहें दोनों टाइम के ऊपर आप कर सकते हैं बिदा झक अल्लाह को हाजिर नाजिर जान कर अल्लाह की बारगाह में अपने आप को पेश करके ताकि आसानियाँ ही आसानियाँ पैदा हों और हमारे हर अमाल के अंदर बरकत हो दुआ के लिए हाथ उठाएँ मैं अमाल भी बताता हूँ और हम दुआ भी मिल के करते हैं आउज़बिल्लाशैत रजीम बसमिल्लर ए बार तला ए शरीक ए मम्म आले मोहम्मद के महबूब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु सल्हल वसल्लम का वास्ता हम सब पर अपनी खसूस रहमत नाजर फरमा मैंने ये वीडियो बनाई मेरे वीडियो बनाने पर ये सारे जितना भी है

तू ही माफ करने वाला है तू ही बख्शने वाला है हम पर अपनी रहमत कर हमें बखश दे हम पर रहम कर हमारे घरों पर बरकत आमीन, या हमारे तमाम रिश्तेदार जो इस दुनिया फानी से चले गए मोमिन मोमनाथ मुसलमिन मुसलमात सबकी फरमा आमीन सुम्मा, आमीन अब मैं आपको इसका वजीफा बताता हूँ कि वजीफा सिर्फ आपने पचास मरतबा सिर्फ़ पचास मरतबा आपने शरा कौशर पढ़नी है बावजू पढ़नी है और वज़ू लाजमी करें उससे बरकत ज़्यादा होती है अगर आप बग़ैर वज़ू के भी आप पढ़ना चाहें तो आप कर सकते हैं लेकिन आपने ये वजीफा बावज़ू करना है आप पचास मरतबा कुरान पाक पढ़ेंगे ये शुरह कोसर पढ़ेंगे ये शरा कौशर इसमें हो जर का ज़िक्र है अल्लाह तबारकवा त्ल वसम का बहुत बड़ा एजाज है आप का ये शराह कौसर बहुत बड़ा एजाज है आप वसल्लम को भी खुशी पहुंचेगी अल्लाह भी खुश और हाल होंगे और आपके तमाम मसायल हल होंगे अल्लाह व तआला हमारे घरों पर हमारे रिश्तेदारों में हमारे खानदान में हमारी नस्लों में बरकतें डालेगा परेशानियाँ ख़त्म करेगा आसानियाँ पैदा करेगा अपनी जात के अलावा किसी का मोहताज नहीं करेगा हमें यह वर्द करना चाहिए हमें यह वजीफा करना चाहिए या बार इला हमें मांगना नहीं आता बिन मांगे अता फरमा आमीन आमीन याारबलमीन आप गफूर रहीम करम कर मदद कर तलब गार हूँ मदद कर हमारा हम नासिर हो अल्लाह पाक हम सब नासिर हो गोसप सप इंटरटेनमेंट चैनल पीर साजिद हुसैन शाह की जानिब से आप सबको वालेकुम चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें कमेंट्स